जम्मू व कश्मीर के रियासत के दर्जे को दोबारा बहाल करने की मांग के साथ ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की तरफ से पूरे जम्मू कश्मीर में एक नई मुहिम का आगाज किया गया है, जिसका मकसद मरकजी हुकूमत के सामने जम्मू कश्मीर की आवाम की उस आवाज़ को रखने का है जिसमें लोग जम्मू कश्मीर के रियासत के दर्जे को दोबारा से बहाल करने की बात कह रहे हैं। इसी मुहिम के तहत आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से जम्मू में एक बड़ा एहतजाजी मुजाहिरा निकाला गया, जो कि दिल्ली चलो कॉल का हिस्सा था। इस मुजाहिरे के दौरान कांग्रेस पार्टी के हज़ारों कारकुनों व दीगर सीनियर लीडर्स ने प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर तारिक हमीद कर्रा की क़यादत में जम्मू की सड़कों पर एहतजाजी रैली निकालते हुए दिल्ली चलो की कॉल दी। हालांकि पुलिस ने कांग्रेस पार्टी के इस एहतजाज को नाकाम बनाने की कोशिश की व कई जगहों पर पुलिस व कांग्रेस पार्टी के लीडर्स के दरमियान धक्का मुक्की जैसे हालात भी देखने को मिले। बादअज़ा पुलिस ने भारी भरकम नफरी के साथ कांग्रेस के कई सीनियर लीडर्स व दीगर लोगों को गिरफ्तार कर लिया है, जिन्हें की मौका पर से कस्टडी में ले जाया गया है। कांग्रेस का ये साफ कहना है कि जम्मू कश्मीर में रियासत के दर्जे को दोबारा बहाल करने की मांग हर एक शख्स के दिल की आवाज़ है, लेकिन बदकिस्मती से न सिर्फ इस आवाज़ को दबाया जा रहा है बल्कि इस आवाज़ के खिलाफ पुलिस के डंडे का इस्तेमाल भी हो रहा है। भारत माता की अपना हक छीन लेंगे, अपना इसको आगे करता है मोदी जब जो करता है। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। अपना हक, भारत माता की, भारत माता की। चलो चलो दिल्ली चलो, नीरज कुंदन जिंदाबाद, नीरज कुंदन जिंदाबाद, इफ्तिकार साहब जिंदाबाद, इफ्तिकार साहब जिंदाबाद। नीरज कुंदन इनकी तबाही करी और इन्हें सत्यानाश करी और इसके बाद प्रोटेस्ट नहीं, गली गली गांव गांव हर जगह प्रोग्राम होंगे एवरीवेयर, और हर जगह इनको चुनौती दी जाएगी। सीधी सी बात है और हर बंदे को ये बात समझनी पड़ेगी, हमें यहाँ लड़ना पड़ेगा। और देखो रघुनाथ बाजार में क्या बुरा हाल है, कोई ग्राहक ही नहीं है। इन्होंने सारी सेवाएं खत्म कर दी, जम्मू की सारी सेवाएं खत्म कर दी। ऐसे चलेगा क्या? ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। हाँ। डॉक्टर साहब बड़ी कोशिश की थी तुझे रोकने दी, मैं रुके बाहर टप्पे का नहीं, टप्पे का क्या कर लिया मेरा ना, मैं टप्पे का आगे तो उसके आखना चाह के मैं ये कहना चाहता हूँ आपकी तरफ से कि जम्मू कश्मीर के सारे लोग सड़कों पे आए, गलियों में आए और लड़ें और अपनी स्टेट का रुतबा वापस लें, अपने अधिकार वापस लें, अपने बच्चों की नौकरियां बचाएं, जो नशे से तबाही हो रही है स्टेट की उसको बचाएं, क्राइम बचाएं, तो स्टेट वापस होगी, ये सब कुछ होगा। विल फाइट, ये आज यहाँ है और हर जगह आपको लड़ाई मिलेगी। दिस इज वेरी क्लियर।